छोटी सी प्यारी कबूतरिया पिया एक दिन जंगल में रास्ता भटक गई। वो पेड़ों के बीच अकेली थी, डर और उलझन में। पहले उसने एक गिलहरी से मदद मांगी, फिर पहाड़ों को पार किया और रेगिस्तान में प्यास से बेहाल हुई। एक तूफान से बचते बचाते वो एक नखलिस्तान पहुंची और फिर समंदर के किनारे तक जा पहुंची। वहां एक मछली से बात की, पर घर का रास्ता अब भी ना मिला। थकी हारी पिया बैठ गई और फिर मुस्कुरा कर एक छोटा सा बोर्ड निकाला। घर नहीं मिला, पर अगर कहानी अच्छी लगी हो तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। और तभी ढेरों पक्षी आ गए। पिया अब अकेली नहीं